लोगों का कहना है कि ब्रह्मांड यानी यूनिवर्स की आवाज़ नहीं होती, लेकिन ये गलत है दोस्तों। यूनिवर्स की आवाज़ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फॉर्म में होती है, जिन्हें रेडियो वेव्स के जरिए सुना जा सकता है। तो चलिए सुनते हैं हमारे सोलर सिस्टम के कुछ प्लैनेट्स की आवाज़। नंबर 1 सन। नंबर 2 मर्क्यूरी, जिसे बुध ग्रह भी कहते हैं। नंबर 3 वीनस, जिसे शुक्र ग्रह भी कहते हैं। नंबर 4 मार्स, जिसे मंगल ग्रह भी कहते हैं। नंबर 5 अर्थ, जिस पे हम लोग रहते हैं।